एक लंबी सांस अंदर आउट ऑफ हेल्थ बिकॉज योगा एंड वेलनेस इंडस्ट्री इज नो दैट इट्स योगा डे सो yoga means a balance between a yoke a balance between mind body and soul so you could do a reverse engineering and start from soul when you're doing meditation because if you are chasing your soul purpose then everything is in sync but first of all we have to work on our bodies we have to work on our minds and also on our soul and today we have a therapeutic session which will help us calm our minds body and soul if and I'm traveling between Jammu and Kathua I have a director's position in Jammu to handle and I have so many departments and teachers and students to handle but no the younger you are my young friends is unprecedented these days there's so much pressure there's so much collaboration but we've also gone through the COVID times so it's very important for you and you are I've said it earlier also to my students I say it once again that in a way you are lucky that you saw such tumultuous COVID times when you were young so it's a life lesson that you've learned when you were young we are learning it now so after going through what you saw was the corona period you may have seen sick people around you you may have seen people lose their jobs you may have seen people lose their loved ones you may have seen tragedies in your own home so that tells us that somewhere we need to take a break and we're always rushing against time and we always say we don't have time because and that is one of the major reasons of stress these days that we say we don't have time and we have a lot of multitasking involved and there are a lot of deadlines to meet so you have your coaching center you have your examination you have to fill in forms for your professional colleges so much has to be done and there is a deadline there is a competition so in such a world when there is so much pressure on young minds so it's very important that we when the rest of the world has recognized the power of yoga the power of working on mind body and soul at the same time and not just exercise or do some you know mind exercises which are not in sync or which are not happening simultaneously you're not working on all the three things why adopt something like that when we have such a rich heritage of yoga available in our own country and if we don't use it and we allow the world to use it then you know there are a lot of distortions there are a lot of ways in which yoga and meditation is being distorted for commercial reasons so stick to your culture and make yoga a part of your own life so don't think you know when we talk of yoga we just think of it as if we are doing something separately you know for our mind body and soul we are working and now we are doing our job or now we are studying no yoga has to be in the spheres of your life it's not that you do something in a separate box thing you'll have it while you are winning a game you'll have it while you are losing a game while you are doing well in your exam while you are not able to concentrate so it will be all the time there and another thing is that there is also a material reason to get involved with yoga if I don't have the figures I haven't done proper research on this but everywhere anecdotally also and also otherwise also through your own knowledge through what you're reading what you're seeing the videos the YouTube the internet and everywhere Google search you see that how big the yoga industry is before she moved to she's in her third abroad I don't know how 20 and she was working from taking 7-8 sessions in a day and she was making over 1 lakh rupees a day so there is a huge market also there's a huge job opportunity also to do to make something you know because they say that health is wealth that's what they say and basically even when people were not following yoga because we were disconnected from our roots
Because we didn't know about our own heritage, we were cut off, we were not following it, and in recent years we've again started to know about your civilization, about our culture, about the importance of Ayurveda, about the importance of yoga. But people were still bothered about their health. People were bothered not just about their diseases, they were bothered. हम उसका अर्थ समझे तो इट्स यूनियन ना, उसका जोड़। तो मैम ने बहुत अच्छा बताया किसका जोड़, बॉडी माइंड एंड सोल। तो हम ना कुछ एक्टिविटी करेंगे, आर यू रेडी? तैयार है सभी? देखिए हम माइंड की बात करते हैं पर माइंड को अच्छे से जानते नहीं है, माइंड क्या है, ठीक है? अच्छा किसी को आइडिया है माइंड कहाँ होता है हमारी बॉडी में? किसी को आइडिया है? कुछ लोग सोचते हैं यहाँ पे है, और कहाँ? कुछ लोग सोचते हैं यहाँ पे है, और अच्छा मैं सिंपल भाषा में बताता हूँ, मैग्नेट होता है ना, मैग्नेट, मैग्नेट का इतना पीस ले लो तो उसका मैग्नेटिज्म कहाँ तक होता है? उसके अंदर भी होता है, उसके चारों ओर भी होता है। तो हमारा भी यही हिसाब है माइंड का, माइंड हमारे अंदर भी है, हमारे चारों ओर भी होता है ना, इस बायोमैग्नेटिक फील्ड, राइट? तो समटाइम्स क्या होता है लाइफ में, देखते हो आप किसी के पास बैठते हो है ना, यू फिजिकली डोंट टच द पर्सन बट यू फील वेरी हैप्पी, वेरी कंफर्टेबल। एंड समटाइम्स आप किसी व्यक्ति के पास बैठते हो, थोड़े दूरी बैठे हैं, आपको कंफर्टेबल नहीं लगता, आपको लगता है यहाँ से उठ के जाना चाहिए, ये सर नो, वो पता क्यों हो रहा है? आप फिजिकली टच तो नहीं कर रहे हो, माइंड के लेवल पे टच कर रहे हो, आपके माइंड से एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। आर यू गेटिंग मी? तो माइंड को समझना बड़ा जरूरी है, इसका बड़ा खेल है हमारे लाइफ में, ठीक है? क्या होता है स्टूडेंट्स से, तो स्टूडेंट्स की बात, एक्चुअल में कितना पढ़ते हो बताओ? एंड और 15 मिनट्स, और ऐसे रिसर्च हुआ कि आधा घंटा हम एक्चुअली पढ़ते हैं, आवर्स क्या होता है, और माइंड गोस, फिर हम उसको वापस बुलाते नहीं। ऐसा होता है कि नहीं? बड़ा सुंदर दृश्य है, लग रहा है पक्षी उड़ रहे हैं। पता ऐसे क्यों कर रहे हैं हम? गलतियां की है ना, सारी माफी मांग लो, खींच लो, अच्छे से खींचना पूरा ताकत लगा। आपको पता है कान खींचने से क्या होता है? हमारा मेमोरी शार्प होता है, अच्छा होता है। तो ये पुराने टीचर जब पनिशमेंट देते थे उसमें भी बेनिफिट था। नीचे से गुड, टेक योर अटेंशन टू योर, वातावरण में हो रही सभी आवाजों को सुने, लिसन टू ऑल द नॉइजेस, पंखे की आवाज, और भी कई आवाज सुनाई दे रही, श्री एंड मीनाक्षी किलम मैम।
Director, University of Jammu, to kindly facilitate our friends from media. अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। पिछले 9 साल से ये दिवस पूरे विश्व में मनाया जा रहा है और उसी श्रृंखला में हम लोगों ने भी कठुआ कैंपस के UIT यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ने ये आज का दिन मनाया। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे बहुत सारे कार्यक्रम UIT में होते आ रहे हैं जो सिर्फ एकेडमिक्स के साथ जुड़े हुए नहीं हैं, उसके अलावा हम कल्चरल प्रोग्राम्स और स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी यहाँ कैंपस में करवाते हैं और सबसे ज़्यादा हमारी कोशिश होती है कि जो कठुआ के निवासी हैं वो हमारे साथ जुड़े, क्योंकि ये कैंपस जो जंगलोट कठुआ में है, जो इंजीनियरिंग कॉलेज जंगलोट कठुआ में है, ये कठुआ निवासियों का है, आसपास के क्षेत्र के लोगों का है। हम चाहते हैं कि वो यहाँ आए और इसमें पूरी भागीदारी करें, इसके वही स्टेक होल्डर्स हैं, वही कंट्रीब्यूट करें और वही इसको ओन करें और इसको बिलोंग करें। और हम चाहते हैं कि आसपास के बच्चे यहाँ एडमिशन लें। आज आपने देखा कि जो हमारा योग दिवस का कार्यक्रम था इसमें हमने बच्चों को ध्यान सिखाया और योग दिवस जैसे कि आप जानते हैं इसमें हम केवल एक एक्सरसाइज के तौर पे इसको नहीं मनाया जाता। भारतीय संस्कृति और विचारों के सिंक में हम इसको माइंड पे भी फोकस करते हैं, बॉडी पे भी फोकस करते हैं और सोल लेवल पे भी फोकस करते हैं। और छोटे बच्चों का जो क्लास 12 के एग्जाम दिए हैं जिन्होंने कठुआ में और बहुत ही अच्छे नंबर हासिल किए हैं, 95, 97 और भी उनसे कम भी जिन्होंने नंबर हासिल किए हैं, 80s में भी किए हैं, हमने उन सब बच्चों को आज फेलिसिटेट किया है यहाँ पर। और उन बच्चों को योग की और भी ज़्यादा आवश्यकता है ताकि वो अच्छी तरह फोकस करके अपनी पढ़ाई आगे करें और टेंशन से दूर रहें और अच्छे नागरिक बने, अच्छे शरीर के मालिक बने, अच्छे माइंड के मालिक बने और अच्छी सोल के मालिक बने। मैम, कैंपस में UIT के टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं? देखिए, अभी हम लोगों की इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, हम सिर्फ दो ही कार्यक्रम चला रहे हैं, दो ही प्रोग्राम चला रहे हैं, एक सिविल और एक कंप्यूटर साइंस। और आपने देखा कि हमारी बिल्डिंग भी नहीं है और ये कॉलेज भी नया ही खुला है, तो इसलिए लोगों को इतनी जानकारी नहीं थी। और हम इसी चीज़ को देखते हुए हमने कोशिश की है कि हम स्कूल्स में जाएं, कॉलेजेस में जाएं और बच्चों को और नागरिकों को बताएं इस UIT के बारे में कि ये दो कार्यक्रम हैं, आपने यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर देखा, यहाँ के टीचर्स देखे, यहाँ के कोऑर्डिनेटर कितने एफिशिएंट हैं, डॉक्टर सौरभ शास्त्री, वो भी सन ऑफ द सॉइल हैं, कितना वो इंटरेस्ट ले रहे हैं। और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हमारे एडमिशन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े और ना सिर्फ कठुआ के लोग बल्कि हमने कोशिश की है कि पुंछ, राजौरी, भदरवाह, उधमपुर, हर डिस्ट्रिक्ट, यहाँ की एडमिशन तो बच्चे कहीं भी भारत में रहते हो वो यहाँ एडमिशन ले सकते हैं, पर फिर भी मैं चाहूंगी कि लोकल बच्चे ज्यादा से ज्यादा आए, क्योंकि ये इतनी इन्वेस्टमेंट जो सरकार ने की है ये
इसी सिलसिले में की है कि जो हायर एजुकेशन है, टेक्निकल एजुकेशन है, वो लोगों के घर तक जाए, डोर स्टेप तक जाए। जैसे आज योग दिवस में हमने हर घर ध्यान का प्रण लिया, वैसे ही हर घर की दहलीज पे टेक्निकल एजुकेशन ले जाने का काम यूआईटी कर